असलकुम वेलकम टू माई चैनल मसालेदार मंजिल विद अलीशा आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान और यूनिक सी आलू की रेसिपी की लेकर आई हूँ आलू की बिरयानी की रेसिपी आपको इन बहुत मज़ा आएगा आप लोग बहुत एंजॉय इंजॉय करेंगे विदाउट चिकन इन टेस्ट लाजवाब होगा इसके लिए आलू को अगर तो छोटे साइज़ के हैं तो उनको बस छील लीजिएगा तो अगर थोड़े बड़े हैं तो उनको बड़े बड़े क्यूब्स में काट लेंगे टमाटर स्लाइस करके शामिल किए हैं और कनौर क्यूब शामिल किए हैं जो भी अवेलेबल हो आपके पास हरी मिर्ची साबत और बेसिक से मसाले हैं किचन में मौजूद वो शामिल किए हैं लहसुन अदरक प्याज जो है मैं हाफ अभी शामिल कर दूंगी हाफ जो है उसको गोल्डन ब्राउन कर लूंगी इसमें दही शामिल कर दूंगी मेरे हरी चटनी शामिल की है आपके पास पुदीना हो तो वो शामिल कर लीजिएगा और हरा धनिया इसके साथ कुकिंग ऑयल शामिल करके इसको अच्छे से जो है मसाज कर लूँगी मैरिनेट कर लूँगी और जो है कश्मीरी रेड चिल्ली मैंने कलर के लिए अच्छा सा तह के कलर आए वो शामिल किया ये देखें इसको आप 15 मिनट रख सकते हैं या फिर फ़ौरन ही अगर आपको जल्दी है तो इसको आप चाहें तो इसको कुकर में गला लीजिएगा आलूओं को दो मिनट में बेहतरीन नहीं तो आप इसको अगर टाइम है तो दम पे छोड़ दें दम पे बेहतरीन किस्म के जो है आपके आलू जो है वो कुक हो जाएंगे आंच कम ही रखिए साथ में मैं जब तक हमारे आलू बॉईल होंगे गल जाएंगे अच्छे से जो है मसाले के अंदर तब तक मैं राइस बॉईल कर लूँगी ये देख सकते हैं आप इसका उसी के पास मैंने कोई एक्स्ट्रा पानी शामिल नहीं किया दही के टमाटर के पानी में ये अच्छे से जो है हमारा मसाला बेहतरीन किस्म का ये लाजवाब किस्म की बिरयानी है और इंशाल्लाह जो वेजिटेरियन है उनको ये बहुत पसंद आएगी अगर नॉन वेजिटेरियन भी हैं तो भी इंशाल्लाह ये आपको बहुत टेस्टी लगेगी अगर दावत वगैरह पे कोई और चिकन की डिशेस बना रहे हैं तो साथ इसको इंशाल्लाह बनाएगा तो आपके गेस्ट भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे और याद रखेंगे ये बिरयानी इतनी माशाल्लाह जो है शानदार बनकर तैयार होती है अभी जो आलू का मसाला तैयार किया था इसमें हल्का सा मैंने पानी का छीटा लगा के छोड़ा है क्योंकि ताकि जो है ये अच्छी सी हमारी थोड़ा सा चावलों को भी इसका जो है मसाला लगे और नीचे ना लगे क्योंकि मैंने लेडिंग नहीं करूँगी बस इसके ऊपर ही जो है वो राइस शामिल करूँगी और हरी मिर्चें धनिया और जो फ्राई हाफ़ प्याज छोड़ा था वो शामिल कर दिया इसके अंदर ब्राउन किया था इसके ऊपर अब राइस शामिल किए हैं ये देख सकते हैं आप इन आप लास्ट में इसकी लुक चेक कीजिएगा आपको भूख लग जाएगी और जब ट्राई करेंगे मुझे लास्ट में बताइएगा आपको ये जो है रेसिपी कैसी लगी इसके ऊपर भी गार्निश कर देंगे और इसको दम लगाएंगे ये येलो फूड कलर शामिल करेंगे ऑप्शनल है अगर आपको नहीं पसंद है तो आप शामिल मत कीजिएगा ये आपके गेस्ट सारे बहुत इंजॉय करने वाले हैं वीकेंड पे भी आप इसको ट्राई कर सकती हैं और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं है और बेहतरीन किस्म की ये खेड़ा वाटर मैंने शामिल किया है इसके ऊपर बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि मैंने बिरयानी मसाला वगैरह कोई शामिल नहीं किया था चिकन क्यूबस शामिल किया था वो भी ऑप्शनल है बस बेसिक से मसाले जो किचन में मौजूद हो वो शामिल कर सकते हैं आप मेरे पास कीड़ा वाटर पड़ा था एसन वो शामिल किया बस और इसको अच्छा सा दम आने दूंगी ये देख सकते हैं आधा घंटा तकरीबन इसको अच्छे से दम आया है ये ये देखो मिक्स करूँगी जब और बिरयानी का मतलब वाइट राइस थोड़े बहुत इसके साथ होने चाहिए बिल्कुल पुलाव नहीं बन जाना चाहिए आप इसकी लुक चेक करें माशाल्लाह आपको लग रहा है कि ये आलू की बिरयानी है कितनी जो है मज़े की ये लग रही है आप चिकन वाली बिरयानी बोल जाएंगे एक बार अगर इसको ट्राई करेंगे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा लाजमी कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी वीडियो को जो है लाइक कर दीजिएगा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अल्लाह हाफिज़